Hello class, welcome back. Welcome back to your computer class. So kids, in the last class we have completed our first chapter, and now we have to do this second chapter, that is computer languages. And we have already done few, we have already done few questions based on this computer languages. Not question, but some topics we have already covered. But yeah, fine. Let us start it again. So this chapter is about the computer languages. Okay, fine. Now, so computer languages, then we are having categories of programming languages, low level languages, high level languages, processor, computer languages. ये सारी चीजें हमने देखी. Now, let us start from the computer languages. Now, what are the computer languages? So, a computer language is what? It's a special language understood by the computer. It's what? It is the special language understood by the computer only, right? अब जैसे हम एक दूसरे से बात करते हैं, सो विद द हेल्प ऑफ वी डू दैट विद द हेल्प ऑफ लैंग्वेज. सिमिलरली व्हाट हैपन कि कंप्यूटर में क्या होती है ये चीज. कंप्यूटर में ये चीज होती है कंप्यूटर लैंग्वेज की हेल्प से. कंप्यूटर लैंग्वेज अपने हेल्प. ओके नाउ, सो कंप्यूटर लैंग्वेज इज व्हाट? इट्स अ स्पेशल लैंग्वेज एंड अंडरस्टूड बाय द कंप्यूटर्स. It consists of a set of words, symbol, codes that is used to write a computer program. It is used to write the computer programs. A program, and now what is a program? So a program is a set of instruction given to a computer to get a particular task done. ठीक है, a program is what? It's a set of instruction. And what about the set of instruction? That given to a computer to get the particular task done. ठीक है, तो computer language जैसे भाषा. language means क्या? भाषा means language की जरूरत हमें क्यों पड़ती है? language की जरूरत हमें पड़ती है अपनी बातों को दूसरों तक पहुंचाने के लिए. तो similarly computer से communicate करने के लिए हमें क्या चाहिए होगा? computer से communicate करने के लिए हमें ऐसी language की जरूरत पड़ेगी जहाँ पे हम अपनी बातों को कंप्यूटर तक पहुँचा सकें. ठीक है, तो कल इसके बारे में काफ़ी सारी चीज़ें हमने देखा था. नाउ नाउ द प्रोसेस ऑफ राइटिंग अ प्रोग्राम इज कॉल्ड प्रोग्रामिंग. ये जो प्रोसेस है पूरा प्रोग्राम लिखने का, उसे हम क्या कहते हैं? वी कॉल इट प्रोग्रामिंग. Now the people who can write the programs are what? They are the programmer. The people who can write the program, they are termed as programmer. Just as human understand variety of spoken languages, computer cannot understand these languages. Computer understand only one language, that is the machine language. Computer सारी languages नहीं समझता, ये सिर्फ machine language को समझता है. ठीक है, ये सारी चीजें हमने कल discuss किया था. अब जब हम बात करते हैं machine language की, तो फिर हमें पता चला कि मशीन लैंग्वेज जो लैंग्वेज होती है, इट इज द लो लेवल ऑफ लैंग्वेज. ठीक है, और कंप्यूटर जो होता है वो सिर्फ ये लो लेवल लैंग्वेज ही समझता है. सो कंप्यूटर यूज मशीन लैंग्वेज टू कैरी आउट देयर जॉब. कंप्यूटर व्हाट इट डज, इट यूजेस द मशीन लैंग्वेज टू कैरी आउट देयर जॉब. दिस लैंग्वेज यूजेस द बाइनरी डिजिट्स 0 एंड 1. तो ये लैंग्वेज क्या यूज करता है? बाइनरी डिजिट 0 एंड 1. बट इट इज डिफिकल्ट फॉर द प्रोग्रामर टू राइट देयर प्रोग्राम डायरेक्टली इन टर्म्स ऑफ दीज डिजिट. बट इट इज डिफिकल्ट फॉर द प्रोग्रामर, क्योंकि देखो खाली पूरी कोडिंग को 0 एंड 1 के टर्म्स में लिखना क्या हो सकता है? डिफिकल्ट हो सकता है. पूरी कोडिंग को सिर्फ 0 एंड 1 के टर्म्स में लिखना क्या हो सकता है? डिफिकल्ट हो सकता है. ठीक है ना, but it is difficult for the programmer to write their program directly in terms of 0 and 1. therefore some other computer languages has been developed in which writing programs is easier. isliye kuch aur use kiye gaye languages use kiye gaye. theek hai, jahan pe computer kya ho, jahan pe programmers ke liye aasan ho use karna. theek hai. Now, but it is difficult for the programmer to write their program directly in terms of these digits.
सिर्फ 0 एंड 1 में प्रोग्राम्स को लिखना क्या होता है, डिफिकल्ट होता है. सो व्हाट हैपेंड नाउ, देयरफॉर सम अदर कंप्यूटर लैंग्वेजेस हैव बीन डेवलप्ड. तो इनको इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए क्या करना हो चाहिए, इन्हें उन्होंने क्या किया, कई तरह की और कंप्यूटर लैंग्वेजेस का क्या हुआ, इजाद किया कंप्यूटर लैंग्वेज, और भी तरह की कंप्यूटर लैंग्वेजेस आई. नाउ सम अदर कंप्यूटर लैंग्वेजेस हैज बीन डेवलप्ड इन राइटिंग फॉर मेकिंग द प्रोग्राम्स इजियर. हाउएवर अ कंप्यूटर कैनॉट अंडरस्टैंड दीज लैंग्वेजेस. तो कंप्यूटर तो इन लैंग्वेजेस को डायरेक्टली नहीं समझ सकता, है ना, कंप्यूटर इन लैंग्वेजेस को नहीं समझ सकता. सो सम स्पेशल सॉफ्टवेयर हैव ऑल्सो बीन डेवलप. ठीक है, कुछ सॉफ्टवेयर डेवलप हुए जो कि क्या करते थे, ट्रांसलेट करते हैं. ओके, नाउ मूविंग अहेड, नाउ क्लास देखो हो क्या रहा है यहाँ पे. जैसे कि जब आप किसी प्लेस पे विजिट करने जाते हो तो वहाँ पे क्या होता है, मतलब हम नहीं, जैसे कहीं फॉरेनर अगर इंडिया आ रहे हैं विजिट करने, तो अब वो फॉरेनर उसकी लैंग्वेज है फ्रेंच, सपोज करो उसकी लैंग्वेज है फ्रेंच. ठीक है, वो जो फॉरेनर है उसकी क्या लैंग्वेज हम बता रहे हैं, उसकी लैंग्वेज हमने मानी कि उसकी लैंग्वेज फ्रेंच है. ठीक है ना, और आपको आती है हिंदी, आपको क्या आती है, हिंदी आती है. ठीक है, आपको हिंदी आती है, वो फ्रेंच बोलता है, आपको हिंदी आती है. तो अब आप दोनों के बीच में बात कैसे हो सकती है, मतलब ये कैसे पॉसिबल है कि आप लोगों के बीच में बात पॉसिबल हो जाए. तो उसके लिए जो गाइड होते हैं, गाइड्स होते हैं, गाइड, और ये गाइड एक और चीज क्या, गाइड को हम क्या बोलते हैं, वी कॉल देम ट्रांसलेटर आल्सो, है ना. दे व्हाट दे डू, दे ट्रांसलेट इट, दे ट्रांसलेट द इंफॉर्मेशन. ठीक है, मतलब हिंदी में आप उनसे कुछ बोल रहे हो या वो आपसे कुछ बोल रहे हैं, तो व्हाट दे डू, दे ट्रांसलेट द इंफॉर्मेशन. ठीक है, वो क्या करते हैं, वो इंफॉर्मेशन को ट्रांसलेट करते हैं. ठीक है, तो सिमिलरली कंप्यूटर ने भी कुछ ऐसे प्रोग्राम्स इजाद किए हैं जहाँ पे क्या होता है, कंप्यूटर ने भी कुछ ऐसे चीजें इजाद की हैं जो कि जहाँ पे क्या होता है, ऐसी चीजें ऐसी चीजें हुई हैं जहां पे हमारी लैंग्वेज कंप्यूटर क्या कर सकता है, समझ सकता है. ओके, नाउ मूविंग अहेड. ठीक है, तो ये बात हो गई कंप्यूटर और कंप्यूटर प्रोग्रामर्स की. फाइन, नाउ मूविंग अहेड, अब हम आगे पढ़ने वाले हैं. Categories of programming languages. There are numbers of programming languages available nowadays. अभी क्या है, numbers of programming languages क्या है, available है. Some languages were developed for the specific computers. कुछ लैंग्वेज क्या है, specific computer के लिए develop की गई है. Other were developed for the specific uses such as the scientific and business application. Scientific या business application के लिए कुछ और languages क्या की गई है, की गई है. Now, programming language are classified into two major categories. Programming languages को कितनी categories में बांटा गया है? Two major categories. Low level languages, ठीक है? Low level languages में क्या आई? Machine language and assembly language. High level language में क्या आया? Procedural language, non-procedural language and natural language. ये तीन किस में आ गया? ये तीन आए high level languages में. ठीक है, इतनी चीजें हमने अभी तक देखी. अब यहाँ पे ये एक चार्ट सा बना हुआ है जहाँ पे आपको बता रहे हैं कि कंप्यूटर लैंग्वेजेस को कितने कितने पार्ट्स में बांटा गया है. ओके, नाउ क्लास मूविंग अहेड, नेक्स्ट टॉपिक इज व्हाट, नेक्स्ट टॉपिक फॉर द डे इज लो लेवल लैंग्वेजेस. ओके,
नाउ लो लेवल लैंग्वेजेस के बारे में हम देख रहे थे, तो पहले ये जो चार्ट है अगर हम इसमें ध्यान से देखें तो हमें क्या पता चलता है इस चार्ट से, दैट यहाँ पे सारी लैंग्वेजेस को क्या किया गया, कैटेगराइज किया गया। जैसे लो लेवल लैंग्वेजेस में हमें मशीन लैंग्वेज दिखी, असेंबली लैंग्वेज दिखी, है ना, एंड देन हाई लेवल लैंग्वेजेस में प्रोसीजरल लैंग्वेजेस, नॉन प्रोसीजरल लैंग्वेजेस एंड नेचुरल लैंग्वेजेस दिखी। नाउ मशीन लैंग्वेज जो थी वो फिर बनी फर्स्ट जनरेशन लैंग्वेज, सेकेंड जनरेशन लैंग्वेज, थर्ड जनरेशन लैंग्वेज, फोर्थ जनरेशन लैंग्वेज एंड फिफ्थ जनरेशन लैंग्वेज, ठीक है, वो ये सारी लैंग्वेजेस बनी। नाउ लो लेवल लैंग्वेजेस, लो लेवल लैंग्वेजेस आर रिटन टू रन अ पर्टिकुलर कंप्यूटर एंड कैन नॉट बी इजली यूज टू ऑन अदर कंप्यूटर। लो लेवल लैंग्वेजेस जो है वो किसी पर्टिकुलर कंप्यूटर में, लो लेवल लैंग्वेजेस जो है रिटन टू रन ऑन अ पर्टिकुलर कंप्यूटर एंड कैन नॉट बी इजली यूज ऑन अदर कंप्यूटर, बाकी दूसरे कंप्यूटर्स में ये क्या नहीं हो सकते, ये यूज नहीं हो सकते हैं। नाउ नेक्स्ट इज मशीन लैंग्वेज। अ मशीन लैंग्वेज ऑल्सो कॉल्ड द फर्स्ट जनरेशन लैंग्वेज। मशीन लैंग्वेज को हम क्या कहते हैं, वी कॉल मशीन लैंग्वेज एज अ फर्स्ट जनरेशन लैंग्वेज, ठीक है, ओके। और मशीन लैंग्वेज को हम फर्स्ट जनरेशन लैंग्वेज नहीं कहते, इट्स अ लैंग्वेज डायरेक्टली अंडरस्टूड बाय द कंप्यूटर एंड दैट टू विदाउट एनी ट्रांसलेशन, ठीक है। इट रिफर्स टू जीरोज एंड वंस, इट रिफर्स टू वो जीरोज एंड वंस दैट अ कंप्यूटर कैन अंडरस्टैंड एज इंस्ट्रक्शन, ड्यू टू दिस रीजन इट इज ऑल्सो कॉल्ड द लो लेवल। अब क्योंकि ये मशीन लैंग्वेज है, इसमें क्या होता है, इसमें एक चीज़ जो मशीन लैंग्वेज में जो एक चीज़ होती है वो ये होती है, ये जो होते हैं ये जीरो एंड वन के फॉर्म में लिखे लिख दिए जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जीरो एंड वन के फॉर्म में जब ये लिखे जाते हैं तो ड्यू टू दिस रीजन इट इज ऑल्सो कॉल्ड द लो लेवल लैंग्वेज। नाउ नेक्स्ट इज लिमिटेशन ऑफ मशीन लैंग्वेज। अब देखो लो लेवल लैंग्वेजेस के बारे में हम पढ़ रहे हैं तो अभी हमें देखना है कि व्हाट आर द लिमिटेशन ऑफ द लो मशीन लैंग्वेज, और तो लो लेवल लैंग्वेज की लिमिटेशंस क्या क्या होती हैं। मशीन लैंग्वेज प्रोग्राम्स रन ओनली ऑन द कंप्यूटर फॉर विच दे हैव बीन डेवलप्ड, दे आर मशीन डिपेंडेंट। व्हाट अबाउट दीज प्रोग्राम, दे आर व्हाट, दे आर मशीन डिपेंडेंट। मशीन डिपेंडेंसी मीन्स क्या होता है, मतलब ये जिस कंप्यूटर के लिए बनाए जाते हैं दे कैन बी यूज ओनली ऑन दैट कंप्यूटर, फाइन, दे कैन नॉट बी ट्रांसलेट टू अदर। नेक्स्ट इज मशीन लैंग्वेज प्रोग्राम्स आर नॉट पोर्टेबल टू अदर कंप्यूटर। मशीन लैंग्वेज प्रोग्राम्स आर नॉट पोर्टेबल टू वॉट, मशीन लैंग्वेज प्रोग्राम्स आर नॉट पोर्टेबल टू अदर कंप्यूटर, फाइन। नेक्स्ट इज असेंबली लैंग्वेज। असेंबली लैंग्वेज ऑल्सो कॉल्ड द सेकेंड जनरेशन लैंग्वेज इज अ लो लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज एंड असेंबली लैंग्वेज यूजेस लेटर्स सिंबल इंस्टेड ऑफ यूजिंग वन एंड जीरोस। अ प्रोग्राम रिटन इन असेंबली लैंग्वेज यूजेस शॉर्ट सीक्वेंस ऑफ लेटर कॉल्ड द मेनिमोनिक कोड। असेंबली लैंग्वेज में क्या हुआ, ये सेकेंड जनरेशन की लैंग्वेज। अब ये लैंग्वेज क्या आती है, अब ये थोड़ी स्मार्टनेस इन लैंग्वेजेस में आने लगी थी। तो वॉट अबाउट दिस दीज लैंग्वेजेस, मशीन लैंग्वेज की जब हम बात करते हैं तो ये क्या यूज करते हैं, दे यूज द सीक्वेंस। यहाँ पे सीक्वेंस, दे यूजेस द सीक्वेंस, और सीक्वेंस को हम क्या कहते हैं, मिनिमोनिक कोड्स, लाइक ए फॉर एडिशन, सी फॉर कंपैरिजन, एल फॉर लोडिंग, एम फॉर मल्टीप्लाइंग, लाइक दिस। मतलब उन्होंने क्या किया, अब ये क्या करते थे, इस तरह के कोड्स का यूज करते थे, लाइक ए से एडिशन हो गया, सी फॉर कंपैरिजन हो गया, एल फॉर लोडिंग हो गया, एम फॉर मल्टीप्लाइंग एंड थिंग्स लाइक दिस। दीज ऑल थिंग्स हैपेंस, फाइन, मूविंग अहेड। असेंबली लैंग्वेज इज द सोर्स प्रोग्राम विच मस्ट बी ट्रांसलेटेड इन टू द मशीन लैंग्वेज बिफोर द कंप्यूटर कैन अंडरस्टैंड इट। असेंबली लैंग्वेज इज द सोर्स प्रोग्राम विच मस्ट बी ट्रांसलेटेड इन टू वॉट, इन मशीन लैंग्वेज बिफोर द कंप्यूटर कैन अंडरस्टैंड इट। कंप्यूटर उसको अंडरस्टैंड समझे उससे पहले, ठीक है। इन्हें ये क्या है, एक सोर्स प्रोग्राम होता है जिसको क्या करना होता है, ट्रांसलेट। अभी हमने बात की, हमने एक गाइड और फ्रेंच ऐसा करके हमने बात की, यहाँ पे हमने समझा कि कभी कभी क्या होता है, इट इज इम्पॉर्टेंट फॉर अस टू ट्रांसलेट द लैंग्वेज, सो दिस थिंग हैपन्स विद द हेल्प ऑफ इन कंप्यूटर ऑल्सो। कंप्यूटर में भी क्या होता है, ये चीज़ होती है, ठीक है। जहाँ पे क्या होता है, जहाँ पे हम कोई कमांड कंप्यूटर को देते हैं
तो कंप्यूटर क्या करता है, उसको पहले ट्रांसलेट करता है, पहले वो ट्रांसलेटर के पास जाता है, उसके बाद फिर वो वापस आता है। नाउ मूविंग अहेड, नाउ अब यहाँ पे कुछ लिखा है, लेट अस रीड। एन असेंबलर इज व्हाट? एन असेंबलर इज अ प्रोग्राम यूज्ड टू ट्रांसलेट। एन असेंबलर इज अ प्रोग्राम and it is used to translate assembly language into the machine language. It is used to translate the assembly language into the machine language. Assembler is used to translate the इसको assembly language को machine language में translate करने के लिए कौन use होता है? Assembler. अब यहाँ पे एक example दिया है, example क्या है? Mnemonic is written. ठीक है, देखो यहाँ पे है कि input किया और output में हमें machine language में आंसर मिला। सो व्हाट इज हैपनिंग हियर? एन असेंबलर इज व्हाट? इट्स अ प्रोग्राम यूज टू ट्रांसलेट असेंबली लैंग्वेज इनटू द मशीन लैंग्वेज। सो दैट वाई सो सो दैट कंप्यूटर क्या कर सके, कंप्यूटर उसे समझ सके। फाइन, इतनी चीजें समझ में आई। Now moving ahead, high level languages. ठीक है, next is what? High level languages. Now we'll talk about the high level languages. तो high level languages has instruction which are almost similar to the English languages used by us. High level languages में क्या होता है? High level languages has instruction which are almost similar to the English language used by us. It is very user friendly and resembles the language that we use. मतलब देखो English के बहुत करीब ये language होती है इसकी, जो तो होता क्या है, programmers को programming करने में क्या होती है, आसानी होती है, क्योंकि ये जो language होती है ये इनके बहुत करीब होती है, English language के बहुत करीब होती है, जो words या codes ये use करती है बहुत हद तक similar होती है English language में। Now, high level language is what? It's a machine independent. Machine independent means अगर वो मेरे लैपटॉप में है तो वो आपके लैपटॉप में भी क्या हो सकता है, वर्क कर सकता है। If that is in my laptop, so it can work in your laptop as well. Fine. So this is about the high level languages. So high level language has what? It has instruction, and these instruction are what? These instruction are almost similar to the English language. These instruction are almost similar to the English language used by us. It is very user friendly and resembles the language that we use. Now, high level language is what? High level language is a machine independent. Now, moving ahead. Next is the greatest. Now, the next is the greatest advantage of this language is its independence. Iski independence is the greatest advantage. A program written in high level language can be used on almost all the computer. ठीक है, so the program that we write on the this language, that is high level language, वो that can be written in almost all the program, almost on the computer without any change. Now the next thing, now the next two terms are there, that is interpreter and compiler. ठीक है, अगली जो चीजें जो यहाँ पे हैं वो क्या है, इंटरप्रेटर एंड कंपाइलर। सो इंटरप्रेटर एंड कंपाइलर आर द टू प्रोग्राम्स यूज टू ट्रांसलेट हाई लेवल लैंग्वेज इनटू द मशीन लैंग्वेज। ओके, दीज आर द टू प्रोग्राम विच आर यूज टू ट्रांसलेट द हाई लेवल लैंग्वेज इनटू द प्रोग्राम।
Now, moving ahead, next is three main categories. देखो अब यहाँ पे इंटरप्रेटर एंड कंपाइलर की बात हुई. इंटरप्रेटर एंड कंपाइलर क्या करते हैं? हाई लेवल लैंग्वेज की जो चीज़ें होती हैं उनको वो क्या करते हैं, वो सिंपली उनको ट्रांसलेट करते हैं लो लेवल लैंग्वेजेस में. ठीक है ना. अब जो हाई लेवल लैंग्वेज है उसको भी क्या किया, उसको भी थ्री पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, प्रोसीजरल लैंग्वेज, नॉन प्रोसीजरल लैंग्वेज एंड नेचुरल लैंग्वेज. ठीक है, थ्री पार्ट में उनको भी डिवाइड कर दिया. नाउ प्रोसीजरल लैंग्वेज, लेट अस टॉक अबाउट द प्रोसीजरल लैंग्वेज. ठीक है, सो प्रोसीजरल लैंग्वेज इज ऑल्सो कॉल्ड द थर्ड जनरेशन लैंग्वेज. प्रोसीजरल लैंग्वेज को वॉट वी ऑल्सो कॉल इट थर्ड जनरेशन लैंग्वेज. ठीक है, प्रोसीजरल लैंग्वेज को हम थर्ड जनरेशन लैंग्वेज भी बोलते हैं. इन दिस लैंग्वेज द प्रोग्रामर राइट्स इंस्ट्रक्शन that tells the computer what to accomplish and how to do it. This language uses English like word to make it easy for the programmer to write. For example, बहुत simple है, अगर हमने add लिखा तो add का meaning कुछ और नहीं, add का meaning बस addition ही होता है. Print लिखा तो print का मतलब क्या हुआ, print हुआ. Many third generation language also use the arithmetic operator like asterisk. इस तरह के अर्थमेटिक ऑपरेटर ऑपरेशंस का भी यूज वहां पे होने लगा है. फाइन, ओके क्लास. सो द नाउ द नेक्स्ट थिंग इज द प्रोसीजरल लैंग्वेज इज आल्सो कॉल्ड द सोर्स प्रोग्राम. ठीक है, प्रोसीजरल लैंग्वेज को हम और क्या बोलते हैं, वी कॉल इट सोर्स प्रोग्राम आल्सो. फाइन, नाउ द प्रोसीजरल लैंग्वेज इज आल्सो कॉल्ड द सोर्स प्रोग्राम व्हिच मस्ट बी ट्रांसलेटेड इनटू द मशीन लैंग्वेज. इट मस्ट बी ट्रांसलेटेड इनटू व्हाट? It must be translated into the machine language before the computer can understand it. A compiler or interpreter is a program which is used to perform the translation of the third generation language. So, ठीक है, third generation language मतलब इससे पहले की computer समझे. What happens? Compiler or interpreter क्या करता है, उस program को translate करता है. Fine. Basic, now basic कोबोल, पास्कल, फॉर्टन आर द एग्जाम्पल ऑफ वॉट, आर दीज आर द एग्जाम्पल ऑफ द थर्ड जनरेशन लैंग्वेजेस. नाउ सी, लेट अस रीड दिस. डू यू नो, अ कंप्यूटर प्रोग्रामर ऑफन कॉल्ड अ डेवलपर क्रिएट्स एंड मॉडिफाइज कंप्यूटर प्रोग्राम. ठीक है, दे मॉडिफाई एंड दे क्रिएट वॉट, कंप्यूटर प्रोग्राम. नाउ Now the next thing, let us update your knowledge. The first programming language is designed to communicate instruction to a computer were were written in the 1950s. Okay, the first code and compiler was developed in 1952 for the Mark 1 computers ke liye. सबसे पहला कोड और कंपाइलर को क्या किया गया था, डेवलप किया गया था. फाइन, द लैंग्वेज फॉर्टन वॉज डेवलप्ड एट IBM इन द मिड 1950. लैंग्वेज फॉर्टन कब डेवलप किया गया, मिड 1950 में. ठीक है, एंड बिकेम द फर्स्ट वाइडली यूज्ड हाई लेवल जनरल पर्पस प्रोग्रामिंग लैंग्वेज. नाउ मूविंग अहेड, नॉन प्रोसीजरल लैंग्वेज. A non-procedural language is also called a fourth generation language. Fine. So a non-procedural language को हम क्या कहते हैं? We also call it a fourth generation language. In this language, the programmer only specifies what the program should accomplish without explaining. Okay, now. Okay, now moving ahead. So a non-procedural language is also called the fourth generation language. Now in this language, the programmer only specifies what the program should accomplish without explaining how.
it uses the English like statement. Fine, it uses what? It uses the English like statement. Now, when we are talking about the fourth generation languages, so we know that these are so easy to use that the users with very little programming background can develop programs using the fourth generation language. ठीक है? It is also a source program. अब देखो non-procedural language जो होती हैं, they are also the source program. The example of these languages are Visual Basic, Oracle, Java, etc. ठीक है? Now next is natural language. A natural language, sometimes called the fifth generation language, it's a type of query language that allows the user to enter requests that resembles the human speech. ठीक है? It resembles what? The human speech. Natural languages are often associated with the expert system and artificial intelligence. Fine. Now, next is language processor. We will talk about it. Okay, fine. Okay. So the next thing that we have to discuss is language processor. So a language processor is what? It's a software that converts source program into machine language. ठीक है? इतना हमने समझ में आया? Now class, एक चीज और जो हमने आपको बताई है वो ये कि जो high level languages होती हैं उनको translate करने के लिए we need converters. So जो ये language processors होते हैं, so what happened? लैंग्वेज प्रोसेसर क्या होते हैं? इट कन्वर्ट्स द सोर्स प्रोग्राम इनटू द मशीन लैंग्वेज. क्योंकि देखो कंप्यूटर और कुछ नहीं समझता, कंप्यूटर सिर्फ क्या समझता है? कंप्यूटर अंडरस्टैंड्स ओनली द मशीन लैंग्वेज. फाइन. नाउ कंपाइलर्स एंड इंटरप्रेटर आर व्हाट? दीज आर द एग्जांपल्स ऑफ द लैंग्वेज प्रोसेसर्स. कंपाइलर एंड इंटरप्रेटर आर व्हाट? दे आर द लैंग्वेज प्रोसेसर्स होते हैं. कंपाइलर इंटरप्रेटर का काम क्या होता है? दे इंटरप्रेट द डेटा, दे कन्वर्ट द डेटा. ओके, नाउ देखो अभी हमने क्या किया? लैंग्वेज प्रोसेसर समझा. अब नाउ वी आर गोइंग टू सी द After understanding this, the language processor, we have to read about the compilers and the interpreter. Now, compiler. A compiler convert high-level program into the machine language. What they do? They convert the high-level program into what? Into the machine language. It converts the entire high-level program into machine language at once and displays the error for the whole program. So, मतलब ये क्या करता है? इस पूरे paragraph ओके. तो ये करता क्या है? ये मतलब सारे प्रोग्राम्स को एक साथ वो क्या करता है? पूरे प्रोग्राम को, जितना एक पैराग्राफ है तो सबकी एरर जो होती है वो एक साथ बता देता है हमें. जबकि इंटरप्रेटर क्या करता है? वो लाइन बाय लाइन एरर्स को बताता है. इंटरप्रेटर क्या करता है? इंटरप्रेटर लाइन बाय लाइन क्या करता है? एरर्स को बताता है. फाइन, इतनी चीजें हमें समझ में आ गई. नाउ नाउ द नेक्स्ट थिंग. नाउ आफ्टर दिस, नाउ द नेक्स्ट थिंग इज कंपाइलर हो गया, इंटरप्रेटर हो गया. अब जो अगली चीज हमने करनी है वो कौन सी है? अब इसके बाद अगली चीज हमने कौन सी करनी है? कंपाइलर इंटरप्रेटर के बाद सम अदर हाई लेवल लैंग्वेजेस. सो वी हैव टू रीड अबाउट द सम अदर हाई लेवल लैंग्वेजेस लाइक बेसिक, लोगो, कोबल, फोर्टन, जावा. सो क्लास, दिस इज इट फॉर टूडे. ठीक है, आज की क्लास में हमने इतना पढ़ा. अब बाकी का जो टॉपिक हमारा बच रहा है, दैट वी विल स्टार्ट इन द नेक्स्ट क्लास. ठीक है? And then we will also start the next chapter. After starting the next chapter, ठीक है, अभी हम क्या करेंगे? अभी हमने आज इतनी रीडिंग की, अब बाकी की चीज़ें जो बचती हैं, that we will do in the next class. And you have to revise your whole syllabus for your the annual examination. Annual examination के लिए आपने क्या करना है? आपने पूरी सारी syllabus को क्या करना है? आपने आपने revise करना है. Fine. So class, this is it for today. And now, ma'am will meet you in the next class.